Let's unbox the Diwali hamper from my office. The best part is कि ये बॉक्स और ये ग्लास जार्स सब कुछ reusable है. My firm believes in sustainability. It's good for the planet. ये है छोटी छोटी सी चॉकलेट्स जो कि क्रैकर्स की तरह रैप करके दी है. बहुत ज़्यादा क्यूट लग रही हैं. उसके अलावा अलग अलग तरह के ड्राई फ्रूट्स और सीड्स भी हैं जो कि इन क्यूट से ग्लास जार्स में हैं. प्लीज़ कमेंट्स में बताइएगा आपको ये कैसा लगा और आपको आपके ऑफिस से क्या हैम्पर मिला.